अरे इसको जगाने दो हमको। ये बेगार मरवाते अरे साला कैसा जादू हम चला दिए रे। ये साला तो उल्टा पुल्टा बकी रहा है लगता। भागो रे भागो रे। अरे बचाओ रे मुझे बचाओ रे। नो क्या हो गया तुमको? अरे साला ये हंसी लग गया। हंसी? किसको कहता है? अरे खांसी खांसी अच्छा। खोखी अरे यार फोफी पर आ रहे हैं सही ढंग से पढ़ना, इतना मार मारेंगे गाल फाड़ देंगे। तुम्हारा गुस्ताज हुआ गुस्ताज। भागने दो बचाओ रे। उठ गया सर उठ गया। अरे मार मारेंगे। अरे साला नहीं पढ़ा है फिर भी हमको सिखा रहा है। कौन क्लास में पढ़ा था रे? आड़ी बारी साला जंगल तो हिल रहा है, ये बेहोश है फिर भी कैसे जंगल हिल रहा है? कुछ कर रहा है। अब हमको इसको जिंदा करना पड़ेगा। तुम जिंदा करेगा? हाँ। अरे साला हमारा पार्टी है कि उसका पार्टी है? उसका है। हाँ। आप सब समझते हैं कि कॉमेडी फनी वीडियो ये मजाक वाला वीडियो होता है। कॉमेडी का मतलब होता है और फनी का मतलब होता है मजाक का वीडियो। ये मजाक का वीडियो बनता है, इसमें गाली गलौज होते रहता है। आप सबको टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। आप सब सपोर्ट करते रहिएगा और हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहिएगा। लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। और की बात जो भाई फेसबुक में देखता है वो भाई क्या कहते हैं शेयर नहीं करता है। शेयर कीजिएगा तो दूसरे के पास पहुंचेगा, दूसरा आदमी भी देखेगा, दूसरा कस्टमर भी देखेगा और वो भी मज़ा लेगा। आप सब क्या करते हैं, आप सब मज़ा ले लेते हैं इस वीडियो का, दूसरों के पास नहीं पहुंचाते हैं। इसी में हमको बहुत ये होता है भाई। इसलिए आप सबसे विनती करता हूं कि आप सब आगे शेयर करें ज़रूर और लाइक कमेंट ज़रूर करें। अगला वीडियो के लिए कमेंट करें। ये 7 भाग है, 7 और 8 भाग के लिए कमेंट कीजिएगा। थैंक यू, सपोर्ट करते रहिए। नो क्या हो गया तुमको? अरे साला ये हंसी लग गया। हंसी? किसको कहता है? अरे खांसी खांसी अच्छा। खोखी अरे यार फोफी हम गिनती गिनने के लिए जानता है? नहीं जानता है। क्या किया स्कूल में कटवा सब खाया नाश्ता खाया नाश्ता? क्यों खाया? और खाली खाता था। चलो ठीक है, पढ़ा रहे हैं सही ढंग से पढ़ना, इतना मार मारेंगे गाल फाड़ देंगे। सीधा करो। आँख दिखा रहे रे, आँख दिखा नहीं सकता तुम, समझ रहा है ना? हम तुम्हारा गुस्ताज हुआ गुस्ताज। उस्ताद उस्ताद हाँ? उस्ताद उस्ताद हुआ। हाँ उस्ताद हुए हम तुम्हारा, ठीक है? पढ़ा रहे। उस्ताद नहीं हुए, उस्ताद हुआ हूँ, हुए नहीं हूँ। अच्छा। अरे साला नहीं पढ़ा है फिर भी हमको सिखा रहा है। कौन क्लास में पढ़ा था रे? आड़ी बारी ए भगवान, हमको भी आड़ी बारी लग जाएगा तुम। ठीक है लेके जाते हैं, आइए। साला यही आड़ी बारी है रे। हाँ यही आड़ी बढ़ यहीं पे 10 टका लगता है भाड़ा। 10 टका लगता है भाड़ा। हाँ ऐसे आवा, ऐसे टोटो हुआ, ऐसे टोटो आया, इधर घुस गया। साला ये आड़ी बारी हमको नहीं जाना है। जाना पड़ेगा सर, आप ही तो बोले हम पहुँचा दिए। पता है कि हमसे पूरा दुनिया वाला डरता है। ताकत दिखाएंगे क्या? दिखाओ दिखाओ। बच्चा कैसा है? मर जाएगा। बत्ता बुच्ची को मारता है। मार। क्या हुआ रे? क्या हुआ? तोबा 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 थारा मूड खराब कर दिया। मूड खराब कर दिया तोबा। मारा बम्बू निकल गया। पादुआ करता है रे। मेरी मदद कौन करेगा? भूत चढ़ गया, भागिए। अरे साला ज्यादा गुस्सा में लगता है रे, भागो रे।
साला मारो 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 No, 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 no. पकड़ के रखो, पकड़ के रखो। ए बेहोश हो रहा धीरे धीरे अभी तुम सब कुछ नहीं बोलना, इसको हम पूछ के मारेंगे। साला किसको किसको मारा है? बच्चा को मारेगा। जाते बच्चा दिखा रहा है। किससे दिखा रहा है भागो भागो भागो। रुको, ऐसे बेहोश नहीं होगा। देखा साला बेहोश हो गया। सही बात देखा कैसे बेहोश किया। तुम सब तक ये दिमाग नहीं लगा रहा था, कितना बच्चा को मार दिया। अरे साला ना था। और नाटक करता है तुम लोग। जादू जानते हैं, जादू जानते हैं ना, कोई भी नहीं जानता। देखो कैसे बेहोश कर दी। तो अभी सबको जान मार देता। जिंदा बोल। रुको रुको, जिंदा तो मारने का तो जानता है ना, तो मैं भी साला जिंदा करने मारने का का नहीं, हम बेहोश करने के लिए जादू जानते हैं। अच्छा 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 अच्छा, हम बेहोश से जिंदा कर देते हैं। बेहोश से जिंदा करेगा। हाँ देखते हैं कितना जादू है तुम पे, करके दिखाओ तो। तौबा तौबा तौबा। जिंदा हो जा मेरे भाई। साला अरे अरे साला भागिया रे भयंकर जादू कहाँ से सीखा है देखा मेरा जादू, तुम्हें गुस्सा में मुझे जादू किया। तुम्हें जिंदा हमने के ये लोग को मार दो। अरे गुस्सा सबको मार दो। गुस्सा में तुमको भी मार देगा, भागो मत। नहीं, हमने इसको जिंदा किया, ये हमको नहीं मारेगा। उसको नहीं मारेगा, उसको नहीं मारेगा, वो हमको जादू नहीं क्या है? मारेगा। अरे भागो रे भागो रे। सिर्फ वो लोग को मारो जाके। अब बेकार जिंदा किया तुमने। साला देखो कितना गुस्सा में है, अभी आएगा। देखो देखो पकड़ो साले। क्या हम जिंदा मार देते। अरे साला बहुत गुस्सा में है, लगता है फिर से जादू चलाना होगा हमको। लगता है फिर से जादू चलाना होगा तुम पे। क्या करें, चलाए क्या? चलाइए मेरा नाम नहीं करिएगा। गोली गोली की दावा बात तो सुना। अरे साला क्या बात बोलेगा, तब तो हम चला के रहेंगे। चलाइए तब। उठिए। अरे साला कमर तोड़ दिया हमारा रे। अरे साला तू भी मार। रुको अबे, तुम चेक करो भी सर। जादू चलाएगा। नहीं सर, चेक कर रहे हैं। कहाँ टूटा है? रुको रुको, हम उठ जाएंगे। तुम हटो, हम उठ जाएंगे। इतना थप मारेंगे। चलो। अरे साला सब मेरा चलवा कहाँ गया? खाली तुम आया है सिर्फ। मरा रहा गान मरा रहा है। कहाँ मरा रहा है? वहाँ पे। कतरा का झूल पे। साला ये तो अभी गुस्सा ठंडा हो गया, इसका गार भी ठंडा हो गया होगा। लड़िए ना, ठंडा हो जाएगा। गार में फ्रिज नहीं है, नहीं हम ऐसे ही लगा देंगे। आपका है कब फ्रिज? आपका अरे साला मेरा कार में फ्रिज नहीं है, तुम्हारा कार में फ्रिज है। साथ ठंडा कैसे हुआ? स्प्राइट होता है ना। हाँ स्प्राइट। हाँ क्या वही क्या? है ना, हम पिए थे। स्प्राइट पिया था हाँ तुम्हारा। तुम तो स्ट्रिंग पी रहा था, गार वाला स्टीरिंग। क्या बता रहे सब क्या? अरे तुम जाओ उसके पास। अरे साला अरे हमको ले चलो रे भोसड़ी के। अरे साला नाटक करता है रे। आइए सर, आइए सर। भोसड़ी वाला क्या उठाएगा हमको? तुम ए अरे साला ए क्या कर रहा रे? अरे साला साला मत मारो मत मारो। क्या हुआ रे? मारिया देंगे सब। अरे बेहोश हो गया।
फिर से दवाई देना होगा लगता है। मारिया तो साल को कौन जादू जानता है? कौन जादू जानता रे? मैं दो दवाई दो हम देखे दवाई नहीं दे पाएगा, रुको दे दो जल्दी दो, मैं तो मर जाएगा। तुमको देने नहीं आता है। हम देते हैं, हम बढ़िया से देते। मुंह बंद रख। साला सब बेहोश हो गया तुम लोग। नहीं। तुम दोनों बेहोश नहीं हुआ? नहीं हम ही तो रुको, इसको मारे चुपो हैं। चुपो, ठीक है। चलो जादू पहले इस पे चलाते हैं। तुम काहे उड़ जाता है रे, बेहोश है ना? पहले इसको जगाने दो हमको। ये दिल नसेबे था जो, ये दिल का मजा कहाँ मिलेगा, तुम सब जो है गान मरवाता है आपस में। ना गाना गाने लगा अच्छा होगा। आप सब अपने में गान मरवाते हैं। अरे साला ऐसा जादू हम चला दिए रे, ये साला तो उल्टा पुल्टा बक ही रहा है लगता। भागो रे भागो रे। अरे बचाओ रे, मुझे बचाओ रे। कालिया उस्ताद भागने दो, बचाओ रे। अरे मार मार अरे साला साला इतना ताकत कमाल तुमको। डाला रे। अरे सैया साला जंगल तो हिल रहा है, ये बेहोश है फिर भी कैसे जंगल हिल रहा है? कुछ कर रहा है। अब हमको इसको जिंदा करना पड़ेगा। तुम जिंदा करेगा? हाँ अरे साला हमारा पार्टी है कि उसका पार्टी है? उसका। उसका है। साला हम जिंदा करेंगे इसको। हम जिंदा करेंगे इसको। साला जाएगा। तुम उसके तरफ जाएगा रे। जादू चलाएंगे अभी हम, इसको खत्म कर देंगे साले। हमको पहचानता नहीं तुम? हाँ किसको बोल रहा है? है वीडियो बना।